जय हिंद साथियों। जैसा कि हमने पिछले 2 वीडियो में रस्में रथी के 2 सर्गों को समाप्त किया है, आज हम तीसरे सर्ग को पढ़ेंगे। आइए हम देखते हैं दिनकर जी तीसरे सर्ग में क्या कहते हैं। शुरू करते हैं। तीसरा सर्ग जो है उसमें रामधारी सिंह दिनकर जी कहते हैं, हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस। पावक में कनक सदृश तप कर, बेरत लिए कुछ और प्रखर। नस नस में तेज प्रवाह लिए, कुछ और नया उत्साह लिए। सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही दहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। मुख से न कभी उफ कहते हैं, संकट का चरण न कहते हैं। जो आ पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरत नित रहते हैं। सूलों का मूल नसाने को, बढ़ खुद विपत्ति पर छाने को। कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके वीर नर के मग में। खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पाँव खड़। मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है। गुण बड़े एक से एक प्रखर हैं छिपे मानव के भीतर। मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो। बत्ती जो नहीं जलाता, रोशनी वह नहीं पाता है। पीसा जाता जब इच्छुदंड, झरती रस की धारा अखंड। मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती ललनाओं का श्रृंगार। जब फूल पिरोए जाते हैं, हम इनको गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ। अतुलित यश क्रेता कौन हुआ, नव धर्म प्रेरणता कौन हुआ। जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं, सोते से हमें जगाते हैं। मन को मरोड़ते हैं पल पल, तन को झंझोरते हैं पल पल। सतपथ की ओर लगा कर ही जाते हमें जगा कर ही। वाटिका और वन एक नहीं, आराम और रण एक नहीं। वर्षा अनधड़ आतप अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड। वन में प्रसून तो खिलते हैं, बागों में साल न मिलते हैं। कंकरियां जिनकी सेज सुघर, छाया देता केवल अंबर। विपदाएं दूध पिलाती हैं, लोरी आंधियां सुनाती हैं। जो लाक्षागृह में जलते हैं, वे ही सूरमा निकलते हैं। बढ़कर विपत्तियों पर छाजा, मेरे किशोर मेरे ताजा। जीवन की रस छान जाने दे, तन को पत्थर बन जाने दे। तू स्वयं तेज भयकारी है, क्या कर सकती चिनगारी है। वर्षों तक वन में घूम घूम, बाधा विघ्नों को चूम चूम। सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर। सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को। दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस मचाने को। भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो, तो दे दो केवल 5 ग्राम। रखो अपनी धरती तमाम, हम वहीं खुशी से खाएंगे। परिजन पर अति न उठाएंगे, दुर्योधन वह भी दे न सका। आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला। जो था असाध्य साधने चला, जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हर ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया। डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले। जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। या देख गगन मुझ में लय है, या देख पवन मुझ में लय है। मुझ में विलीन झंकार सकल, मुझ में लय है संसार सकल।
अमरत्व फूलता है मुझ में, संसार झूलता है मुझ में। उदयाचल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल वक्षस्थल विशाल, भुज परिबंध को घेरे हैं, मैनाक मेरु पग मेरे हैं। दीपते जो ग्रह नक्षत्र निकर, सब हैं मेरे मुख के अंदर। दीर्घ हो तो दृश्य अकांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख। चर अचर जीव जग छर अक्षर, नसवर मनुष्य सुर जाति अमर। सतकोट सूर सतकोट चंद्र, सतकोट सरित सर सिंधु मद्र मंद्र। सत्यकोट विष्णु ब्रह्मा महेश, सत्यकोट जिष्णु जलपत धनेश। सत्यकोट रुद्र सत्यकोट काल, सतकोट दंडधर लोकपाल। जंजीर बढ़ाकर साधे इन्हें, हाँ हाँ दुर्योधन बांधे इन्हें। भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख। या देख जगत का आदि सृजन, या देख महाभारत कारण। मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख। मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख। सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। जीवा से कहती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन्म पवन। पड़ जाती मेरी दृष्टि जिधर, हंसने लगती सृष्टि उधर। मैं जब भी मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण। मुझे बांधने मुझे तो आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। यदि मुझे बांधना चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन। तूने को साध न सकता है, वह मुझे बांध कर सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न तू पहचाना। तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ। याचना नहीं अब रण होगा, जयवन या जय की या मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निखर, बरसेगी भू पर अग्नि प्रखर। फण शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, विष बाण बूंद से छूटेंगे। बायस श्रृंगाल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुज के फूटेंगे। आखिर तू भूसाई होगा, हिंसा का परदाई होगा। थी सभा सन्न सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश पड़े। केवल दो नर न अघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। कर जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले। सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा। हर बड़े प्रेम से कर धर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा, हाय अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनु धरना होगा, क्षत्रिय समूह को मरना होगा। मैं कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम्ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी कौरों को भारी है, मत गई मूढ़ की मारी है। दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, जब रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निरसन विषण बिल लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं।
सब राह बंद मेरे जाने। हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, समराग्नि अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुछ का प्रथम लाल। बन सूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सर चाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर, पा प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चलो कर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्राता तेरे। बिछुड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पद त्राण भीम पहनाएगा, धर्माधिप चंवर डुलाएगा। पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पंचाली पान खिलाएगी। आह क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी से गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरु राज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यस मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तज रण रोक सके, भूखा हर भाभी सोख सके। सुन सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा बड़ी यह माया है, जो कुछ आपने बताया है। दिन मर से सुनकर वही कथा, मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन मन या सोचा करता हूँ। कैसी होती वह माँ कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल। धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास 10 क्यों तक जिसको, सेवती मास 10 तक जिसको। पालती उदर में रख कर जिसको। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर ना कुछ और भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन। वह नहीं नारी कुल पाली है, सर्पिणी परम विकराली थी। वह नार नहीं कुलपाली थी, सर्पिणी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ये था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके, मेरा कुलवंश छिपा करके। दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रहे, सबकी भूम मुझ पर तनी रहे। कन्यावा रही अपरिणीता, जो कुछ भी बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, वो कहीं शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य पिता, माँ की ममता पर हुई व्यथा। छिप कर भी तो सुध ले नहीं न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। 5 तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गंवाने पर, या
महानाश के छाने पर अथवा मन के घबराने पर। नारियां सदै हो जाती हैं, बिछुड़े को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से बरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पूर्ण चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता है हृदय, मेरा सुख या पांडु की जय। या अभिनंदन नूतन क्या है केशव, या परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर हो हृदय। किंचित न स्नेह दर्शाता था, विषव्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंग लगा करके, अंचल तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजूं किसको, जननी है वही तंजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है या कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका इसने इस पर किसने पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमावान दी किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रोध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया, वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सहोदर भ्राता से है। राजा अंग रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत में केला करके। कर्तव्य क्या क्या ना किया उसने, मुझको नव जन्म दिया उसने। हे ऋणीकरण का रोम, हे ऋणीकरण का रोम रोम, जानते सत्य या सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, या जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव में उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरी ही बल पर ठाना उसने, महासमर है पर मैं कैसा पापी हूँगा। दुर्योधन को धोखा दूंगा, रह साथ खेला खाया। सौभाग्य सुवश अब उससे पाया, जब विपत्ति आने को, घनघोर प्रलय छाने को, तब तज उसे भाग यदि जाऊंगा। कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे अधिकारेगा, मन में यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, या कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं नहीं ना सहूंगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीत गई। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, बंध अनोखा जोड़ लिया। कोई न कहीं भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान मेरे होंगे मिट्टी समा। लोभी लालची कहाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर, कुंती के मुख से कृपाचार सुन वही हुए लज्जित होते। हम क्यों रण को सज्जित होते, मिलता ना कर्ण दुर्योधन को। पांडव न कभी जाते वन को, लेकिन नौका तट छोड़ चली। कुछ पता नहीं किस ओर चली, या बीच नहीं की धारा है। सुझता नहीं न कुल किनारा है। ले लील भले या धार, मुझे लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत का सर्वश्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव या सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन की रस फीका। अपना ना नाम जो ले सकते, परिचय ना तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते, कुछ कुल को खाते हो और खाते हैं विक्रमी पुरुष। लेकिन सिर पर चलता ना छत्र, पुरखों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत में पाता है। सब उसे देख ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुलनाथ ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश कृत भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से बिचलूंगा क्या। रण में कुरपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मत मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुगत छाया, शीतल हो जाती क्या है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो अलग खड़ा कटराता है। खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाँह गही मैंने, जिस तरु से छाँ गई मैंने, उस पर ना वार चलने दूंगा। कैसे कुठार चलने दूंगा, जीते जीव से बचाऊंगा, या
स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है धन। धरती की तो है क्या बेसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूंगा, कुरपति के चरणों पर धर दूंगा। सिर लिए स्कंद पे चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूँ बढ़कर अपने ऊपर, कटवा दूँ उसके लिए गला चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज या पाएगा कुरुराज ताज, लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, सम्राज चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धन रास दोगुना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल में कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय दे दिया मित्र दुर्योधन को। तृष्णा छू भी न सकी मन को, वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज क्या केशव, पाता क्या नर कर प्राप्ति वैभव। चिंता प्रभुत्व अल्प अत्यल्प हास, कुछ चाक चिक कुछ क्षण विलास, पर वह भी यहाँ गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों का कनकाब शिखर होते हैं, कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। बसता हुआ कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में। होकर समृद्ध सुख के अधीन, मानवता होता नित की तप क्षीण सकता। क्रीट मणिमय आसन करते, मनुष्य का तेज हरण नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल ना भले बने सुमधुर कोमल, पर अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अनधड़ में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता है। विघ्नों को नहीं हिला सकता है। उड़ते जो झंझावतों में, पीते जो वार प्रतापों में, सारा अवकाश अयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका, वे ही फड़िबंद जुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुण कृष्ण में पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी व्याधि उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अहिफास काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें खड़कती हैं। चाहता तुरंत में कूद पड़ूं, जीतूं की समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अवसेर नहीं कीजिए केशव। धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत थन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी या जन्म कथा गोपन। मत कवि युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे दबा रही। वे इसे जान यदि पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर की शीघ्रकार। रण में भी अब दर्शन होगा, सर से चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश नभ में भी है, भूतल में दिव्य प्रकाश लिए। रथ में राधे उतर आया, हरि के मन विस्मय छाया। बोले कि वीर सतभार धन्य, तुझसा ना मित्र कोई अनन्य। तू कुरपति का ही नहीं, प्राण नरता है भूषण महान। जय हिंद दोस्तों, ये रामदास दिनकर जी की तीसरा सर्ग था, जो कि लास्ट की दो पंक्तियां हैं। तू कुरपति का ही नहीं, प्राण नरता का है भूषण महान, यहीं से खत्म होती है। अगली वीडियो में हम इनके चौथा सर्ग है उस पर चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।